हेलो गाइस, राधे राधे। तो कैसे हैं आप सभी देख सकते हैं कि हम अपने सेब के बगीचों में हैं और यहाँ पीछे गाय के लिए पत्ते निकाले हैं। तो आप देख सकते हैं सेब लग चुके हैं और लाल भी हो चुके हैं। तो नीचे हमने मक्की बोई है, आप देख सकते हैं। और ये पेड़ जो था यहाँ पे, ताकि इसकी टहनियाँ सेब के पेड़ में ना लगे, इसलिए हमने इसके पत्ते निकाल लिए गाय के लिए। तो आप देख सकते हैं ऐसे निकाले हैं। और नीचे आपको दिख रही होगी मक्की हमने बोई है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। थैंक यू।